अस्सलाम वालेकुम। डेट है 3/5/2026। माशाल्लाह से मियां बर्ड फार्म लेके आया जी। मुश्के पाकिस्तानी असील अच्छी क्वालिटी में ज़बरदस्त चीज़ 6 पीसेस की लाट है जी। इनमें से एक पीस का ना पाँव थोड़ा सा टेढ़ा है। इस एक पीस का पाँव थोड़ा सा टेढ़ा है। ठीक है जी। 6 पीसेस की लाट है जी टोटल। ये साइज़ हैं जी सारे। लोकेशन है मियां चन्नू, हेल्दी एंड एक्टिव है, बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल प्राइस में। जिस बंदे को चाहिए और रब्ता कर लेगी। लोकेशन मियां चन्नू, बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल प्राइस। 2 पीस लाखे हैं, बाकी सारे मुश्किल हैं।